हेलो फ्रेंड्स, हाउ आर यू? ऑल वेल? लेट्स बिगिन द रिवीजन लेक्चर ऑफ नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन. इट्स अ वेरी इंपॉर्टेंट चैप्टर, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट चैप्टर. वी हैव लॉट ऑफ वैरायटी ऑफ प्रॉब्लम्स इन दिस चैप्टर. सो फर्स्ट ऑफ ऑल, वी हैव रिसिप्ट एंड पेमेंट अकाउंट इन एनपीओ. व्हाट दिस अकाउंट इज अबाउट, इट अकाउंट रिकॉर्ड्स द कलेक्शंस. एंड क्या क्या रिकॉर्ड करते हैं इस अकाउंट में? कलेक्शंस एंड पेमेंट्स. ये अकाउंट कभी भेदभाव नहीं करता है. कोई भी टाइप का कलेक्शन हो उसमें रिकॉर्ड किया जाता है, कोई भी टाइप का पेमेंट हो उसमें रिकॉर्ड किया जाता है. इट इज एज गुड एज, इज एज गुड एज व्हाट वी कॉल इट एज आर कैश बुक. अब इसमें इंपॉर्टेंट बात ध्यान रखने का है, इसमें ना कैश का डेबिट बैलेंस दिखेगा हमेशा आपको, टू बैलेंस ब्रॉट डाउन. एंड बैंक मे हैव डेबिट बैलेंस और बैंक मे हैव क्रेडिट बैलेंस. बैंक मे हैव डेबिट बैलेंस, बैंक मे हैव क्रेडिट बैलेंस. डेबिट बैलेंस इज पॉजिटिव बैलेंस, क्रेडिट बैलेंस इज ओवरड्राफ्ट. इज इट क्लियर? आफ्टर रिसिप्ट एंड पेमेंट अकाउंट, द नेक्स्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट अकाउंट वी हैव इज इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट. वॉट इज इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट? हेयर वी राइट इनकम्स ऑन द क्रेडिट साइड, we write the expenses on the debit side. Income and expenditure account, the balancing figure, if it is on the debit side, is your surplus which is transferred to capital fund. And income and expenditure account balance on the credit side is your deficit which we transfer on the debit side of capital fund or deduct from the capital fund. Surplus is added to capital, deficits deducted from capital. In NPO we call capital as capital fund, not capital. Clear? Friends, very important to understand main incomes of the NPO. I have created flow charts to make it very very easy and comfortable to revise. So first flow chart is subscription. Subscription from collection from members. Members se hame kya kya milta hai? Ek hota hai annual subscription. It's your income, it is credited to income and expenditure account. The second thing we receive from members is entrance fees. This is received from the members once at the time of becoming the member. This is by default a capital receipt. It is by default added to capital fund. But sometimes problem will specify to credit entrance fees to income and expenditure account. तो प्रॉब्लम विल डायरेक्ट यू क्या करना है, प्रॉब्लम बोलता है इनकम में लो तो इनकम में लेना. समटाइम्स प्रॉब्लम विल स्पेसिफाई 50% टू बी कैपिटलाइज्ड, टेक 50% टू कैपिटल एंड 50% टू इनकम. बाय डिफॉल्ट एंट्रेंस फीस शुड बी एडेड टू कैपिटल फंड. इट इज ट्रीटेड लाइक अ कैपिटल कॉन्ट्रीब्यूशन बाय द मेंबर. दैट इज टू बी डन वंस एट द टाइम ऑफ बिकमिंग द मेंबर. फ्रेंड्स, the next collection from the member is life membership fees. Life membership fees kya hota hai? It is again once received from the member in the life. This is again a capital receipt. It is again added to what? Capital fund. Clear to everyone? Very good. After subscription we have another most important collection, that is donation. The donation can be of three types. Number one, donation which is to be capitalized, donation which is like a capital contribution, this donation is added to capital fund. The second donation is given, received for some specific purpose, donation for building, donation for tournament, donation for some festival. This is a specific purpose donation. And specific purpose donation should be added to that specific fund. वो fund में add करने का, जिस fund के लिए वो हमें donation बच्चों मिला है. Is it clear? Now the third kind of donation is your normal donation, by default donation, nothing is specified. That kind of a donation is our income. It's credited to income and expenditure account. So this is all about donations, three types of donations and their accounting treatment. ठीक है,
By default, third type of donation is taken up, which is credited to income and expenditure. By default, treatment should be kept in mind because कई बार by default treatment बहुत ज्यादा काम आता है. Okay, fine. Now there are some other incomes that are received by NPO, other collections received by NPO, like we have legacies. ये जो हमारा through will किसी का पैसा आता है, कोई will के through डोनेट करता है पैसा किसको, एनपीओ को. दिस इज एडेड टू कैपिटल फंड, इट्स काइंड ऑफ अ कैपिटल कॉन्ट्रीब्यूशन, इट्स नॉट अ रेवेन्यू आइटम. नेक्स्ट यू हैव इनकम फ्रॉम इन्वेस्टमेंट क्रेडिटेड टू इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट. देर आर सर्टन स्पेसिफिक पर्पस कलेक्शंस. दो स्पेसिफिक पर्पस कलेक्शन शुड बी एडेड टू दैट स्पेसिफिक फंड. For example, we are conducting a tournament, and for arranging tournament, we collected some amount from the members. So it's a specific purpose collection, tournament collection. For example, we have a sports fund, and we have some amount in sports fund. We don't like to keep that amount idle in NPO. So what we did, we invested that amount in some securities. So that is your sports fund investment. We have some building fund. We are about to construct a building in the next year for NPO, maybe a hospital, maybe a school. But till that time, that money is invested in some securities, some maybe government securities or some bank FD. So we are receiving interest every year. Yes or no? So that interest is interest of some specific purpose fund. Yes or no? So that interest should not be credited to income and expenditure account. That interest should be credited to that particular fund. Now how the concept of fund is working, we will discuss at the end. कि fund का funda कैसे काम करता है, fund के ऊपर भी हम बात करेंगे. तो ये specific purpose income है, तो उस fund में add करेंगे जिस fund से ये connected है. This is not to be credited to income and एक्सपेंडिचर अकाउंट. ओके दोस्तों, दिस इज व्हाट द फॉर्मेट ऑफ इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट हैविंग टू मोस्ट इंपॉर्टेंट आइटम्स. ऑन द डेबिट साइड यू हैव एक्सपेंसेस. हाउ यू शो योर एक्सपेंसेस, हियर यू हैव एक्सपेंसेस पेड, देन एड क्लोजिंग आउटस्टैंडिंग, लेस ओपनिंग आउटस्टैंडिंग, add opening prepaid, less closing prepaid. So this is the equation of the expenses. Add closing outstanding, less opening outstanding, add opening prepaid, less closing prepaid. Similar kind of equation we have for subscription on the credit side. This is the annual subscription. We are following, remember, we are following accrual method of accounting in NPO by default. We know that by default method of accounting is accrual method. So we record outstanding expenses, we record outstanding income. So for that we record outstanding incomes out here. We have subscription received in the current year total. Add closing outstanding, less opening outstanding. Why we deduct opening outstanding? Because it belongs to last year, received in current year. Add opening advance. Why we add opening advance? Because this is a subscription received in the last year, but it is for the current year. For the current year should be added, for the last year, for the next year should be deducted. Like we have closing advance, this is received in current year for the next year. For the next year bola to kya karenge usko, nikal denge bahar. So this is how we use the funda of subscription. इक्वेशन है हमारा, लेकिन हमने सब्सक्रिप्शन में दो इक्वेशन सीखे हैं, फुल इक्वेशन एंड शॉर्टकट इक्वेशन, आपको याद होगा. तो उसको समझाने के लिए लेट अस टेक वन एग्जांपल, बिकॉज इन एनपीओ अकॉर्डिंग टू मी द मोस्ट इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट इज सब्सक्रिप्शन. इफ यू आर एबल टू क्रैक सब्सक्रिप्शन, रेस्ट ऑफ द थिंग्स आर क्वाइट कंफर्टेबल, लाइक फाइनल अकाउंट्स एडजस्टमेंट्स ओनली. यस और नो? फाइन. So in order to understand, we have, you know, this is your second shortcut equation. This is how we do it. You take subscription received only for current year.
वी डोंट टेक सब्सक्रिप्शन ऑफ लास्ट ईयर रिसीव्ड इन करंट ईयर, वी डोंट टेक सब्सक्रिप्शन ऑफ नेक्स्ट ईयर रिसीव्ड इन करंट ईयर। तो अगर आप पिछले साल का रिसीव्ड नहीं लेते हैं, नेक्स्ट ईयर का रिसीव्ड नहीं लेते हैं, तो लेस भी नहीं करना पड़ेगा। आप खाली करंट ईयर का रिसीव्ड ले रहे प्लस करंट ईयर का आउटस्टैंडिंग लेंगे प्लस ओपनिंग एडवांस लेंगे, इफ ऑल एडेड विल गिव यू टोटल करंट ईयर सब्सक्रिप्शन। इन ऑर्डर टू अंडरस्टैंड दिस इन अ बेटर वे, आई विल टेक अ सिंपल एग्जाम्पल। लेट्स टेक वन एग्जाम्पल टू अंडरस्टैंड दिस। दिस इज एन एग्जाम्पल टू अंडरस्टैंड। आई हैव क्रिएटेड अ रिसिप्ट एंड पेमेंट अकाउंट वेयर वी हैव इंफॉर्मेशन गिवन, माई करंट ईयर इज 2020, we have to make income and expenditure for 2020. Okay? So if I want to write down subscription, how to write it down? Kaise likhenge? Long equation use karta hoon pehle main. Ya aap dekh lo, ye current year ka total hamare paas received hai 10,400. Usme 2019 ka bhi mila hai kuch. 2021 का भी कुछ मिला है हमें, कुछ 2020 का करंट ईयर का क्लोजिंग आउटस्टैंडिंग 500 रुपया है और कुछ ओपनिंग एडवांस 350 है। अच्छा, हाउ विल यू राइट इट डाउन? सब्सक्रिप्शन रिसीव्ड 10,400, एड क्लोजिंग आउटस्टैंडिंग हाउ मच 500, लेस ओपनिंग आउटस्टैंडिंग हाउ मच 100, right? Please correct me if I make a mistake. Please correct me. Keep the calculators ready if you have. Please, plus opening advance. Opening advance कितना है बच्चों? 350 minus closing advance. ये कितना दिया है? मतलब 2021 का is closing advance. And that figure is how much? 300 rupees. अच्छा, प्लस माइनस करके फाइनल फिगर आप मुझे बताएंगे बच्चों? 10,850 रुपीज। दिस इज हाउ वी डू विद सब्सक्रिप्शन। ये आपका मेथड वन से सब्सक्रिप्शन हमने सॉल्व किया। अब यही एग्जांपल आपके स्क्रीन में है। अब यही एग्जांपल हम मेथड टू से सॉल्व करेंगे, शॉर्टकट इक्वेशन यूज करेंगे। सो इफ आई राइट यूजिंग मेथड टू, I will take subscription received only for current year. Or current year received is how much? 10,000. Usme main wo 100 bhi nahi lunga 2019 ka, 300 bhi nahi lunga 2021 ka. Agar le liya to fir minus karna padega. To lunga hi nahi. Achha, fir kya karunga main isme? Add closing outstanding 500, add opening advance which is how much? 350. It comes to again 10,850 rupees. I hope very very clear, logically very very clear. चलो, बहुत अच्छा। ये हमारा subscription का बहुत बढ़िया सा फंडा है। थोड़ा सा भी आपको अगर भूल गया है तो recollect हो जाएगा। Okay, now what I am trying to do, I am trying to do something new now. Subscription में little complication. I have taken similar example, but I have added one extra line at the bottom. That extra line is this. Outstanding subscription for 2019 is 150 rupees. Now how to do it? Now one more thing I should like to discuss. Here in this particular example, something will go to the balance sheet. What will go to the balance sheet? Number one, closing outstanding on the asset side 500, closing advance on the liability side 300. Closing outstanding, why assets? Because lena hai. Closing advance, why on the liability side? Because it's advance income received. Advance received is always a liability. It has a credit balance. Yes or no? Fine. अब मैं जरा यहां पे इस चीज को जरा डिस्कस करूंगा। आप मुझे बताओ, इज इट गोइंग टू मेक एनी डिफरेंस इन माय फाइनल इनकम अमाउंट? माय सब्सक्रिप्शन इफ आई टेक, देखो
last year amount is not never going to affect our final income. If I use long cut equation, if I use long cut equation as I used in first part, so it's 10,400 plus closing outstanding less opening outstanding plus opening advance minus closing advance. See, I always advise you to go for shortcut equation if. Why, when to use shortcut equation if? In this receipt and payment account, year wise breakup is available with respect to subscription. अगर आपके receipt and payment account में year wise breakup available है तो shortcut equation use करेंगे, नहीं तो long cut करना ही पड़ेगा अगर year wise breakup available नहीं है तो. ठीक है, अब closing outstanding is how much? Is 500. Opening advance is से सर ये 350 है, क्लोजिंग एडवांस सर 300 है. अब मेरा ये सवाल है, जब मैं ओपनिंग आउटस्टैंडिंग इसमें से लेस करूंगा तो कितना अमाउंट लेस करूंगा? शल आई डिडक्ट 100 और 150? आई शुड डिडक्ट हाउ मच? 100 की 150, इट्स वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बच्चों, इट्स 100 नॉट 150. व्हाई 100? मुझे एक बात बताओ, 10,400 में कितना अमाउंट इंक्लूड है? 100 की 150, 100 एलिमिनेशन है. एलिमिनेशन कितना करेंगे? जितना इंक्लूड है. डोंट से ओपनिंग आउटस्टैंडिंग इज 150, यू डिडक्ट 150. डोंट से दैट वे, बी वेरी केयरफुल. ओपनिंग आउटस्टैंडिंग इंक्लूडेड इन 10,400 इज 100, तो शुड बी डिडक्टिंग 100. अकॉर्डिंगली माय फाइनल आंसर वुड रिमेन सेम. बट नाउ आई वुड लाइक टू फोकस योर अटेंशन ऑन बैलेंस शीट. बैलेंस शीट में जब आप आउटस्टैंडिंग सब्सक्रिप्शन असेट साइड लिखेंगे तो दोस्तों आप इसमें ना ब्रेकअप दे देंगे, दो आउटस्टैंडिंग सब्सक्रिप्शन आएंगे, एक करंट ईयर का 500 और पिछले साल का भी आएगा 2019 का, क्योंकि 2019 में ना 150 का आउटस्टैंडिंग था और 150 के आउटस्टैंडिंग में अपने को 100 मिल गया, तो 50 अभी भी आउटस्टैंडिंग रहेगा, तो इट विल बी हाउ मच? 550 ₹50 outstanding for 2019. And you have advance subscription. हमारा ये closing advance यहाँ पे लिखा जाएगा. कितना है closing advance? ₹300. So this is how you show the things in the balance sheet. So you have to be very careful. Sometimes देखो एक और चीज का आप ध्यान करना. Subscription. देखो अगर मैं आपको बोलता हूँ subscription outstanding फॉर करंट ईयर 2020 इज इक्वल टू हाउ मच, एंड आई आस्क यू सब्सक्रिप्शन आउटस्टैंडिंग ऑन 31st December 2020 इज हाउ मच? दीज टू स्टेटमेंट्स, आर दीज टू स्टेटमेंट सेम और डिफरेंट? दीज टू स्टेटमेंट्स आर नॉट सेम. व्हेन आई एम आस्किंग यू सब्सक्रिप्शन आउटस्टैंडिंग फॉर 2020, यू नीड टू गिव मी करंट ईयर आउटस्टैंडिंग, एंड करंट ईयर आउटस्टैंडिंग इज 500. But when I ask you subscription outstanding as on 31st December 2020, it is 550. That includes current year outstanding as well as any old outstanding if you have. So remember the language, for the year and as on makes a difference. As on ka matlab hai us date ko total outstanding. Total would include current year as well as any outstanding related to past year. इस बात का ध्यान करना, ये एक trigger point है, यहां पे examiner game खेल सकता है. As on and for the year में बच्चे ना दोनों को same समझते हैं, दोनों को closing outstanding बोलते हैं. ऐसा नहीं होता है, ऐसा नहीं होता है. Be very very careful in this kind of wording. ठीक है, चलो मैं आगे बढ़ता हूं. उम्मीद है यू आर एबल टू वर्क आउट द थिंग्स इजीली, यू आर एबल टू अंडरस्टैंड टिल नाउ. नाउ दीज आर द डिफरेंट टाइप्स ऑफ द क्वेश्चंस वी हैव फर्स्ट टाइप ऑफ क्वेश्चन, रिसिप्ट एंड पेमेंट अकाउंट इज गिवन. व्हाट इज रिक्वायर्ड? द फाइनल अकाउंट. व्हेन आई से फाइनल अकाउंट, इट इनकम एंड एक्सपेंडिचर एंड बैलेंस शीट. आपको पता है कि ओपनिंग बैलेंस शीट भी कभी कभी बनाना पड़ता है. व्हेन टू मेक ओपनिंग बैलेंस शीट? When to make opening balance sheet, it is made as a working note when opening capital is missing. In order to calculate opening capital, we have to make opening balance sheet. Clear? Now, coming to this particular point, income and expenditure account aapko diya hai, dusra type. Reverse problem.
रिसिप्ट एंड पेमेंट अकाउंट बनाना है, रिवर्स प्रॉब्लम, इट्स अ रिवर्स प्रॉब्लम। तो रिवर्स प्रॉब्लम में क्या होगा, जो आपका ऊपर इक्वेशन है वो उल्टा हो जाएगा। इस रिवर्स प्रॉब्लम का भी एक एग्जाम्पल मैं अभी ले लूंगा, ठीक है, विल डिस्कस वन एग्जाम्पल ऑफ रिवर्स प्रॉब्लम। ट्रायल बैलेंस आपको दिया होगा, ऐसे सम्स दिख नहीं रहे, पहले के पुराने मॉड्यूल में एक सम हुआ करता था कि आपको क्वेश्चन में ट्रायल बैलेंस दिया है, एडजस्टमेंट्स दिए हैं, यू मेक इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट एंड बैलेंस शीट। दोस्तों वो तो सम बहुत इजी होता है, याद रखना व्हेनेवर ट्रायल बैलेंस इज गिवन वी हैव द सेम कॉन्सेप्ट दैट वी यूज इन फाइनल अकाउंट्स। आइटम्स ऑफ ट्रायल बैलेंस विल हैव वन इफेक्ट इन फाइनल अकाउंट्स, एडजस्टमेंट्स विल हैव टू इफेक्ट्स इन फाइनल अकाउंट्स। तो सिंपली यू हैव टू गिव द इफेक्ट्स एज यू नॉर्मली गिव, नो नीड टू वरी एट ऑल। It's a very easy problem because everything is accumulated in trial balance. Everything is accumulated in trial balance. Then we had a problem wherein nothing was given. As such, no receipt and payment account, no opening balance sheet. Everything was given in the form of information. So it's a problem wherein you have to make everything. You have to make receipt and payment account. You have to make income and expenditure account. You have to make closing balance sheet. Plus, since no information, no opening balance sheet is given, no opening capital is given, you also need to make what? Opening balance sheet. Very, very important. Clear to everyone? Next, last type of problem. We had one problem wherein the receipt and payment account was given, but there was certain some mistakes in receipt and payment account. So you were required to first correct the receipt and payment account. And after correcting receipt and payment account, you make final accounts, income and expenditure and balance sheet. All these five types of problems we have solved in the class. Except I think trial balance ka sum shayad nahi kiya hai because abhi wo diya nahi hai. But it's a very simple example. It's a simple thing that we do, easier than any other method if it is given in the question. Okay, I'll try to get a problem of trial balance and give you for practice. Main dhoondta hoon, textbook mein mil jayega. I will like to discuss one reverse problem when income and expenditure account is given and you need to make receipt and payment account, then how to crack the problem? Ulta effect dena hai. जो आप forward problem में add करते हैं वो less करेंगे, जो less करते हैं वो add करेंगे. For example, your subscription income and expenditure account में दिया है 10,850 और नीचे आपको एडजस्टमेंट में ओपनिंग आउटस्टैंडिंग, क्लोजिंग आउटस्टैंडिंग, ओपनिंग एडवांस, क्लोजिंग एडवांस चारों दिए हैं। नाउ हाउ वुड यू राइट इन रिसिप्ट एंड पेमेंट अकाउंट? फर्स्ट ऑफ ऑल इनकम इज द रिसिप्ट एंड एक्सपेंस इज द पेमेंट। इनकम वी राइट ऑन द रिसिप्ट साइड, एक्सपेंस वी राइट ऑन द पेमेंट साइड। रिवर्स प्रॉब्लम का एक बहुत इंपॉर्टेंट फंडा याद करना, आपको एक्सपेंस और पेमेंट को आपस में जोड़ कनेक्ट करना है, इनकम और रिसिप्ट को कनेक्ट करना है, ठीक है। अगर इफ यू डोंट हैव एनी आउटस्टैंडिंग, इफ यू डोंट हैव एनी प्रीपेड प्री रिसीव्ड, देन व्हाट वी हैव, पेमेंट इज इक्वल टू एक्सपेंस। पेमेंट और एक्सपेंस में फर्क कभी आता है? जब कोई आउटस्टैंडिंग होता है, कोई प्रीपेड होता है। अगर आउटस्टैंडिंग नहीं, प्रीपेड नहीं, तो जितना पे किया उतना ही खर्चा, जितना एक्सपेंस आप रिसिप्ट एंड पेमेंट में दिखाएंगे उतना ही इनकम एंड एक्सपेंस में दिखाएंगे। सेम लॉजिक अप्लाइज विद इनकम। अगर कोई आउटस्टैंडिंग और एडवांस इनकम नहीं, तो जितना मिला उतना ही इनकम है, तो जितना रिसिप्ट दिखेगा उतना इनकम में दिखेगा। यस और नो? द डिफरेंस इज ऑन अकाउंट ऑफ आउटस्टैंडिंग एंड एडवांस। फाइन, बस वही प्लस माइनस करते हैं। फॉरवर्ड प्रॉब्लम में जो आप प्लस करते हैं, रिवर्स प्रॉब्लम में माइनस करेंगे, जो माइनस करते हैं वो प्लस करेंगे। कैसे? पहले तो इनकम है, तो इट विल अपियर ऑन द रिसिप्ट साइड, एंड द रिसिप्ट साइड हाउ टू राइट इट डाउन, ऑन द रिसिप्ट साइड हाउ टू राइट इट डाउन, टू सब्सक्रिप्शन व्हाट इनकम 10,850। नाउ यू हैव टू डू रिवर्स और प्लस माइनस प्लस माइनस। सो ओपनिंग आउटस्टैंडिंग प्लस करेंगे, क्लोजिंग आउटस्टैंडिंग माइनस, उल्टा कर दिया मैंने, और क्लोजिंग एडवांस को प्लस करेंगे, ओपनिंग एडवांस को माइनस करेंगे। दोस्तों चारों फिगर्स आपको दिए हुए हैं ऊपर, जस्ट यू हैव टू गिव द इफेक्ट, यू गेट द कलेक्शन।
एंड इट इज क्लोजिंग आउटस्टैंडिंग एज 500. ऊपर वाला ही सम लिया है मैंने. ओपनिंग एडवांस, ओपनिंग एडवांस कितना है? एक मिनट. हाँ, वी हैव ओपनिंग एडवांस ऑफ 350 माइनस करना है. ओपनिंग आउटस्टैंडिंग 100 है, प्लस करना है, ये माइनस करना है. क्लोजिंग एडवांस 300 प्लस करना है. टोटल करेंगे तो आपका आएगा 10,400. बोला सर कैसे टोटल किया? मैंने कुछ नहीं किया. प्लीज नो टॉकिंग. ऊपर कैसे आप अगर ध्यान से देखेंगे, यही प्रॉब्लम मैंने रिवर्स कर दिया है, यही प्रॉब्लम मैंने रिवर्स कर दिया. यही 10,400 कलेक्शन है. इसमें आपका इनकम कितना था? देखो 10,850, यस और नो? तो 10,400 से 10,850 निकाला फॉरवर्ड, यस और नो? इसी को ही ना उल्टा कर दिया. 10,850 से स्टार्ट किया, उल्टा गए और 10,400 निकाला. जो ऐड करना था लेस कर दिया, जो लेस करना था ऐड कर दिया. इसी सम को मैंने रिवर्स करके दे दिया, सो दैट यू कैन कनेक्ट द थिंग्स वेरी वेरी इजीली. बच्चों, इज इट क्लियर टू एवरीवन? अच्छे से गया अंदर? बहुत अच्छा, क्लियर. नाउ विल प्रोसीड विद द लास्ट कॉन्सेप्ट. एक्चुअली लॉट ऑफ प्रॉब्लम सॉल्विंग इज रिक्वायर्ड इन एनपीओ. Lot of problem solving is necessary. These are just, you know, this is just a revision of the concepts. Okay. Now the concept of the fund. What is meaning of a fund? Fund actually is a reserve. Fund actually is a reserve. It's a profit set aside for some specific purpose. Like we have example of building fund. You have example of sports fund, tournament fund, festival fund. And fund is shown on the liability side of the balance sheet, like we show reserves. Only the difference is reserves हमारे accumulated जमा किए हुए profits हैं, जो कोई specific purpose के लिए नहीं है, वो हमारे हैं, हमारे excess profits हैं. ये भी हमारे profits हैं, but these are created, set aside for some specific purpose. Clear to everyone? Very good. अच्छा, हम fund में fund को कैसे दिखाते हैं? फंड का फंडा बैलेंस शीट में लायबिलिटी साइड दिखाते हैं. यू स्टार्ट विद द ओपनिंग बैलेंस, यू स्टार्ट विद द ओपनिंग बैलेंस ऑफ द फंड ऑन द लायबिलिटी साइड इनर कॉलम में. समटाइम्स पेपर में आपको ना फंड का लेजर अकाउंट बनाने को बोलेंगे. मैं वो भी शॉर्ट में बना के आपको दिखाता हूं, बहुत इजी है. इफ आई वांट टू मेक द लेजर अकाउंट, इट विल बी लाइक स्पोर्ट्स फंड्स. बाय बैलेंस ब्रॉट डाउन, ओपनिंग बैलेंस लिखा जाएगा. उसके बाद यू हैव सम कलेक्शन रिलेटेड टू स्पोर्ट्स फंड्स. आपको कोई स्पोर्ट्स फंड से कनेक्टेड डोनेशन मिला वो लिखेंगे. स्पोर्ट्स फंड का कोई इन्वेस्टमेंट का इंटरेस्ट आया वो लिखेंगे. तो जो भी स्पोर्ट्स फंड का कलेक्शन है स्पोर्ट्स फंड में एड करेंगे. एड बोले तो क्रेडिट करेंगे. डोनेशन और इनकम फॉर स्पोर्ट्स फंड, SF लिख रहा हूं शॉर्ट में. एड मतलब क्रेडिट करेंगे. क्रेडिट में क्रेडिट एड होता है. फिर स्पोर्ट्स फंड में से खर्चा भी तो करेंगे. स्पोर्ट्स एक्टिविटीज की जाएंगी, स्पोर्ट्स एक्टिविटीज का अरेंजमेंट करने का खर्चा, प्लस स्पोर्ट्स एक्टिविटी में प्राइजेस देंगे आप. टूर्नामेंट अरेंज करेंगे तो टूर्नामेंट का जो ग्राउंड बुक करेंगे उसका खर्चा, बहुत सारे खर्चे होंगे. तो जो भी आप खर्चे करेंगे वो आप स्पोर्ट्स फंड में से माइनस करेंगे. This is utilization of sports fund. ये खर्चा PNL में डेबिट नहीं, इनकम एक्सपेंडिचर में डेबिट नहीं करेंगे. स्पोर्ट्स फंड का इनकम इनकम एक्सपेंडिचर में क्रेडिट नहीं करेंगे. किधर करेंगे? उस फंड में ही क्रेडिट और डेबिट करेंगे. फंड में ही प्लस और माइनस करेंगे. तो सामने आपके एक्सपेंसेस आएंगे. एक्सपेंसेस रिलेटेड टू स्पोर्ट्स एक्टिविटीज, और वो माइनस करने के बाद यू हैव क्लोजिंग बैलेंस ऑफ स्पोर्ट्स फंड दैट इज कैरिड फॉरवर्ड टू नेक्स्ट ईयर. आउटर कॉलम में आ जाए. तो दे में आस्क यू लेजर अकाउंट, दे में नॉट आस्क यू लेजर अकाउंट. लेजर अकाउंट इज नॉट रिक्वायर्ड. बैलेंस शीट में प्लस माइनस कर सकते हैं. उनका एक और चीज फेवरेट है, मैं आपको सिखाया है ऑलरेडी. दे आस्क यू सब्सक्रिप्शन अकाउंट, दे आस्क यू टू मेक आउटस्टैंडिंग सब्सक्रिप्शन अकाउंट, दे आस्क यू टू मेक एडवांस सब्सक्रिप्शन अकाउंट. बस वही अपनी अकाउंटिंग एंट्रीज का क्या है,
पोस्टिंग है, लेजर पोस्टिंग है. सो इफ आई वॉन्ट टू जस्ट क्विकली डिस्कस द अकाउंटिंग एंट्रीज इन अ वेरी शॉर्ट स्पैन ऑफ टाइम, लेट मी डिस्कस द अकाउंटिंग एंट्रीज इन अ वेरी शॉर्ट स्पैन ऑफ टाइम. ओके, नाउ इफ आई आस्क यू सब्सक्रिप्शन रिसीव्ड, व्हाट इज द एंट्री ऑफ सब्सक्रिप्शन रिसीव्ड? कैश अकाउंट डेबिट टू सब्सक्रिप्शन अकाउंट. याद करना, सब्सक्रिप्शन अपना इनकम है, इनकम को क्रेडिट बैलेंस होता है, तो क्रेडिट करने से इनकम बढ़ता है, डेबिट करने से घटता है. प्लस बोला तो क्रेडिट, लेस बोला तो डेबिट. ओके, उसके बाद यू हैव ओपनिंग आउटस्टैंडिंग सब्सक्रिप्शन. अच्छा, ये अपने को लेस करना है तो हमको क्या करना पड़ेगा, इनकम को डेबिट करना पड़ेगा टू आउटस्टैंडिंग सब्सक्रिप्शन. तीसरा है यू हैव अ क्लोजिंग आउटस्टैंडिंग सब्सक्रिप्शन. देखो, डायरेक्टली लेजर अकाउंट बनाने में दिक्कत होती है तो पहले रफ पेज पे ना जर्नल एंट्रीज लिखो, एक मिनट में एंट्रीज आप लिख लेंगे, उसको देख के चुपचाप लेजर पोस्टिंग करो, बहुत आसान हो जाता है. ओके, सो यू नीड टू एड, एड बोला तो क्रेडिट करेंगे. सो योर एंट्री विल बी आउटस्टैंडिंग सब्सक्रिप्शन अकाउंट डेबिट टू क्या, सब्सक्रिप्शन. नाउ चौथा, ओपनिंग एडवांस सब्सक्रिप्शन. सो ये हमें ऐड करना होता है, ऐड बोले तो क्रेडिट करेंगे इनकम में. सो योर एंट्री विल बी एडवांस सब्सक्रिप्शन अकाउंट या सब्सक्रिप्शन रिसीव्ड इन एडवांस अकाउंट डेबिट टू सब्सक्रिप्शन अकाउंट. क्रेडिट बोला तो ऐड हो रहा है, देखो ये ऐड हो रहा है, ये ऐड नहीं, ये लेस हो रहा है, ये ऐड हो रहा है. इफेक्ट्स में से आप अकाउंटिंग एंट्रीज बनाएंगे ना, एक आधे मिनट में आपकी एंट्रीज क्रिएट हो जाएंगी, उसमें से चुपचाप लेजर पोस्टिंग करेंगे, विद इन 3 मिनट्स आपके प्रॉब्लम, मतलब अदरवाइज जो बहुत कॉम्प्लिकेटेड लगता है वो बहुत इजी हो जाएगा आपके लिए. इट मेक्स यू नो सेंस टू यू नो यूज दिस पर्टिकुलर टेक्निक टू मेक इट फास्ट. खाली आपको प्रॉब्लम सॉल्व नहीं करना है, इट्स वेरी इंपॉर्टेंट दैट फाउंडेशन अकाउंट पेपर शुड बी कंप्लीटेड. That is the major problem students face, completion of the accounts paper. Use shortcut tricks, use techniques to speed up the answers, to get fast answers, to save the time. Fine, we'll go for the last entry. We need to now pass the entry of what? Closing advance subscription and the accounting entry less karna hai. So subscription ko debit karenge to what? Advance subscription. It's what? Minus. No, similar kind of entries are required for expenses. But expense ka concept kaisa hota hai? Expense ko debit balance hota hai. So add bole to debit karenge, less bole to expense ko credit karenge, and using similar techniques you can pass the entries of expenses, opening outstanding, closing outstanding, opening prepaid and closing prepaid. I hope very very easy, very very clear to everybody. Okay, so dosto yahan pe hamara कॉन्सेप्चुअल रिविजन लेक्चर को हम कंप्लीट करते हैं. होप सो इट इज यूजफुल एंड बेनिफिशियल टू एवरीबॉडी. चलो, कीप वर्किंग आर्ट. थैंक यू वेरी मच. थैंक